Hello students, welcome to the second session of functions. In this session, we will solve very intuitive and very interesting types of problems from the topic. Even if you have studied function in school in class 11th or 12th, you might not have solved this kind of equations. So I'll like everyone to pay attention. The questions are not based on the theoretical concept of functions, but these questions are mostly aptitude based, where you have to understand how you can use summations, multiplication, division, okay, or maybe splitting the values to understand how can you get a desired value. So you will be given some definition of a function, you will be given one or two values, and you have to find something else. So no theory is required. Only thing which you need to understand or apply is the aptitude knowledge. So these questions are very interesting type of questions, and since they are not topic dependent or the theory dependent, so in CAT you get a lot of questions from means this type of questions in the exam. In CAT mein bahut aata hai, even that also you get these kind of questions. So I would like everyone to means get your pen and paper, and while watching the videos also try to solve by yourself, okay. And once the video is over, I'll suggest that you'll have we'll share the class sheet as well. So try solving all the questions which you watch in the video at home by yourself also. Most of the questions which we'll discuss in today's sessions are CAT recent year questions. So be aware that these are the type of question which comes in the exam from this particular topic. So theory nahi hai, dimag lagana hai. So bahut maza aane wala hai is session mein. Everyone, let's start. That is the problem we have. Everyone, so anyone, any clue how do we reach? Hum log ke paas f of 4 ka value 8 minus 8 pahunchna hai. So what I can do is, if I write 4, okay, so if I write 4 plus 4, I'll get f of 8. So usme hum log ko f of 8 ka value mil jayega. But we are still not getting minus 8. Hum log ko negative sign de chahiye. So the transition ke liye, we need something else. What else do we need? Can we say? So from here, I can write f of 8 nikal jayega. F of 8 kitna ho jayega, bachcho? F of 4 into f of 4, which is 3 into 3. 9. So f of 8 is 9. Yeah. But I am interested in f of minus 8. So everyone, can we do this? If we do this, what we get is f of 0. Left hand side mein, right hand side mein f of 4, 4 cut jayega. F of 0 will become 1. Everyone, if I use this, I can write f of 8 minus 8 is equal to f of 8 f of minus 8. Since we know this f of 0, which is equal to 1. F of 8 we already know is 9. So f of minus 8 is 1 by 9. Everyone understood this question? Yes, no. Sab koi samajh mein aaya ki nahi aaya? Anyone, any doubt? So what we have to do is, so Nikhil, what we have here is, just understand ki hum log ke paas mein ye equation de rakha hai. Isi ke help se hum log jo manipulation karna kar sakte hai. Hum log ke paas mein f of 4 ka value de rakha hai. Yeah. So if you need me, so what we can do is in place of x and y, we can put any value we want. But it makes sense ki 4 put karenge to hum log ko usse help se kuch aur mil jayega, because f of 4 ka value pata hai. Is this point clear? Na?
तो इफ आई पुट एक्स एंड वाई दोनों का वैल्यू 4 4, आई गेट एफ ऑफ 8 का वैल्यू, बट दैट इज नॉट सफिशियंट, वी वांट एफ ऑफ -8 है ना, तो वी नीड समथिंग एल्स है ना, हम लोग को और किसी का हेल्प भी चाहिए. तो हम लोग सोच, जनरली हम लोग को एफ ऑफ 1 या एफ ऑफ 0 का वैल्यू निकालना पड़ता है ना. तो यहाँ पे वी कैन इजिली फाइंड एफ ऑफ 0 बिकॉज प्लस माइनस वाला है ना, तो इफ आई राइट 0 + 4 एंड राइट हैंड साइड में एफ ऑफ 0 एंड एफ ऑफ 4, तो लेफ्ट हैंड साइड एंड राइट हैंड साइड में एफ ऑफ 4 कॉमन आ जाएगा. दैट इज द जनरल वे वी कैन थिंक कि 4 से 0 जाओ, 0 से -4, -4 से -8, ऐसे भी जा सकते थे ना. तो व्हाट वी हैव डन इज वी हैव सो ये तो बहुत इजीली स्ट्राइक कर जाएगा दिस पॉइंट. ये हम लोग को जनरली ये सोचना है कि ट्रांजिशन कैसे होगा है ना. तो हम लोग वैल्यू इस फंक्शन, इस इक्वेशन में ही जो दे रखा है उसका वैल्यू पुट करके ट्राई करते हैं. एंड समटाइम्स एंड वी हैव टू लुक फॉर समटाइम्स कि कोई एक्स्ट्रा वैल्यू मिल जाए, उसकी हेल्प से हम लोग और ट्रांजिशन करके निकाल पाए. तो जनरली एफ ऑफ 0 एफ ऑफ 1 निकालने की कोशिश करनी होती है. गॉट द पॉइंट? यस नो? ठीक है. अब हम लोग के पास में ये क्वेश्चन है एवरीवन है ना. नाउ व्हाट वी कैन डू इज, अगेन आई आस्क यू टू सॉल्व दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन, थर्ड वन. पहला सब कोई अगर समझ में आ गया है नोट कर लीजिए, अंडरस्टूड कर लीजिए, फिर थर्ड वाला सॉल्व करना है. ट्राई द थर्ड वन. I'll remove this line also. How do we find f of 1? वॉट इज द वैल्यू ऑफ एफ ऑफ 1? सबको इस सिमिलर टाइप का लॉजिक लगाना है ना. ये क्वेश्चन नंबर 1, किसी को भी डाउट है एनीवन? अगर क्वेश्चन नंबर 1 समझ में आ गया, सिमिलर टाइप का लॉजिक लगाइए, सोचिए एफ ऑफ 1 कैसे निकलेगा. तो अभी लुक एट द सेकेंड स्टेप विच वी डिड है ना. सेकेंड स्टेप से क्लू मिलेगा, जहां हम लोगों ने एफ ऑफ 0 निकाला, इस यहाँ पे एफ ऑफ 1 निकाल सकते हैं. सब कोई एफ ऑफ 0 + 4 लिख के हम लोगों ने सॉल्व किया था. यहाँ पे सोचो ए और बी क्या वैल्यू पुट करेंगे ताकि हम लोग एफ ऑफ 1 निकाल सकते हैं.
क्या रखे एफ ए और बी का वैल्यू क्या क्या रखे ताकि एफ ऑफ वन का वैल्यू हो सकता है। थिंक ऑफ नंबर्स गाइस, है ना। आई कैन टेल यू दिस मींस आंसर बट आई जस्ट वांट यू टू थिंक ऑफ नंबर। हाय हाय आयुष, हेलो हेलो, क्या पुट करें यस सर, बताओ। हाँ क्या पुट करें बताओ, ए और बी का वैल्यू क्या पुट करें ताकि एफ ऑफ वन मिल सके। कैलकुलेटिंग सर, कैलकुलेटिंग यस कैलकुलेटिंग में जस्ट लेट्स सिंग है ना, हम लोग ये सेकंड स्टेप में क्या किए थे आयुष, यहाँ पे एफ ऑफ जीरो कैसे मिला था हम लोग को। हाँ हाउ डिड वी फाइंड दिस एफ ऑफ जीरो, बिकॉज वी आर एबल टू कैंस इफ यू राइट, मैं इसको थोड़ा पूरा अच्छे से लिखूंगा, तो एफ ऑफ फोर इज इक्वल टू एफ ऑफ जीरो इंटू एफ ऑफ फोर, तो एफ ऑफ फोर कैंसिल हो गया था। तो लेफ्ट हैंड साइड राइट हैंड साइड में कैंसिल होने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसका वैल्यू और इनमें से एक का वैल्यू सेम करना पड़ेगा। लेट्स से ए बी एंड ए बोथ आर सेम, व्हाट विल बी वैल्यू ऑफ बी। यस करेक्ट सुब्रतो, तो इफ आई टेक एनी वैल्यू ऑफ ए है ना, एक ए का कुछ भी लिख दे एक्स, बी की जगह वन लिख देंगे, तो व्हाट आई गेट इज ठीक है नाउ टेल मी इफ यू कैंसिल आउट दिस व्हाट इज वैल्यू ऑफ एफ ऑफ वन। एफ ऑफ वन इज इक्वल टू, सबको ये अभी स्ट्राइक किया, यस नो, एवरीवन अंडरस्टूड नाउ, आयुष अमन अभिषेक निखिल सत्यम एवरीवन। ठीक है चल नाउ ये सेकेंड वाला क्वेश्चन में हम लोग बाद में आएंगे, देर आर सम क्वेश्चन विच वर इन आर शीट लास्ट वाले में, उससे हम लोग सॉल्व करते हैं। तो द गेम इज वी नीड टू थिंक ऑफ नंबर्स जिससे हम लोग एक वैल्यू दे रखा, बाकी इस फॉर्मूले के हिसाब से किस तरह से हम लोग आगे बढ़ सकते हैं और निकाल सकते हैं ना। तो यहाँ पे प्रॉब्ली हम लोग वन वन पुट कर सकते हैं ना राइट हैंड साइड के लिए, तो हम लोग को कोई और वैल्यू नंबर मिल जाएगा, उससे एफ ऑफ फाइव निकल पाएगा नहीं निकल पाएगा वो से देखना। सबको 2-3 मिनट ट्राई करो 15 वाला, सिंपली फर्स्ट ऑफ ऑल एक्स और वाई वन वन पुट कर लो, देन थिंक व्हाट कैन वी पुट वैल्यू ऑफ एक्स एंड वाई सो दैट वी कैन गेट एफ ऑफ फाइव। पुट एक्स एंड वाई वन वन फर्स्ट, एक्स और वाई वन वन पुट करने से क्या आएगा, सबसे पहले वो निकालो।
पुट एक्स इन वाई वन वन, फर्स्ट ऑफ ऑल पुट एक्स एंड वाई वन वन, तो फिर पुट एक्स एंड वाई वन वन सर इन प्लेस ऑफ एक्स सर वी हैव टू पुट वन सर। यस एक्स एंड वाई दोनों में वन वन पुट करो क्या आएगा? ओके सर, सर फॉर एक्स एंड वाई बोथ वी हैव टू टेक वन, बिकॉज हम लोग को एफ ऑफ वन ही पता है ना। यस सर, यस सर, तो यहाँ पे भी हम लोग वन अगर हियर होगा तो निकल जाएगा, निकल जाएगा, निकल जाएगा, निकल जाएगा, तो वी विल गेट समथिंग हियर, इसका वैल्यू मिलेगा। ये हम लोग को पुट करने से ही पता लगेगा, बाद में फिर एक्स और वाई का क्या वैल्यू निकालेंगे रखेंगे ताकि वी गेट एक्स एफ ऑफ फाइव, दैट इज व्हाट वी नीड टू थिंक। ओके ठीक है, या सत्यम करेक्ट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी पुट वन वन इन प्लेस ऑफ एक्स एंड वाई, तो यहां पे हम लोग वन वन रखेंगे तो वन प्लस टू एफ ऑफ थ्री हो जाएगा, विच इज इक्वल टू एफ ऑफ वन प्लस एफ ऑफ वन f of 1 into f of 1। अब इधर 4 लिख देंगे, इधर भी 4 लिख देंगे, इधर भी 4 into 4 लिख देंगे, which is 8 minus 16 minus 8। ठीक है, now we have f of 1 and f of 3 दोनों है हम लोग के पास, दोनों का वैल्यू है। now we want f of 5, एफ ऑफ फाइव के लिए एक्स और वाई का वैल्यू क्या क्या होना चाहिए इसमें पुट करेंगे तो एफ ऑफ फाइव मिल सकता है। ठीक है, सोचो, टेल मी व्हाट शुड बी वैल्यू ऑफ एक्स, व्हाट शुड बी वैल्यू ऑफ वाई, वी हैव एफ ऑफ वन एंड एफ ऑफ थ्री है। अगर हम लोग एक्स को वन रखेंगे, वाई को थ्री लिखेंगे, then we'll get 1 plus 6, 7. But if we put x equal to 3, y equal to 1, then hum log ko milega 3 plus 2, 5. And then we put inside it f of 3 plus f of 1, then f of 1 into f of 3. Sabko ye baat samajh mein aayi yahan pe? Anyone any doubt here? Okay, now we have to just put values. F of 3 we already know is minus 8. F of 1 is 4. F of 1 is again 4. And F of 3 is minus 8. So I can write minus 4 plus 32. So answer is 28. Everyone understood? Yes, no, anyone, any doubt? So quick, clear? Tick tack laga question?
So this is a cat question, everyone. दिस इज हाउ वी आर सपोज टू अप्लाई ब्रेन, है ना. हम लोग को यही कुछ करना है, इसी तरह सोचना है कि क्या वैल्यू पुट करना है ना. इफ यू सी दिस वॉज नॉट अ क्वेश्चन जहाँ पे फंक्शन यूज कर रहे हैं ना, या कुछ हम लोग को बहुत टेक्निकल नॉलेज चाहिए, फंक्शन का नॉलेज चाहिए. यहाँ पे जस्ट सोचना है कि एक्स और वाई का वैल्यू क्या रखे, जो सो दैट वी गेट गेट फाइव, वन से लेकर वन से फाइव पहुंचना है अकॉर्डिंग टू दिस फॉर्मूला, है ना. चलिए नेक्स्ट, लेट्स सी क्वेश्चन नंबर 17 एवरीवन. सेवेंटीन सब कोई सिमिलर टू हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर वन किया था, वैसे सोचना है सबको ही. आई वॉन्ट एवरी वन टू, थोड़ा टाइम लगने दो, बट वो थिंकिंग एक बार डेवलप हो गया ना तो देन यू विल बी एबल टू फिगर आउट. तो इसीलिए आई एम टेकिंग टाइम, आई एम गोइंग स्लो एंड स्लो. क्या रखना चाहिए वैल्यूज ऑफ, सबसे पहले हम लोग किसका वैल्यू निकाल सकते हैं. विच वैल्यू वी कैन डायरेक्टली फाइंड, F10 इजीली निकल जाएगा. वेरी गुड, F10 निकाल देते हैं. देन इफ यू रिमेम्बर दैट पर्टिकुलर क्वेश्चन जो हम लोगों ने पहले किया था, F10 क्या हो जाएगा, F5 इंटू F5, इट इज वेरी इजी, 4 इंटू 4 16 हो गया, है ना. अब -10 चाहिए तो हम लोग को पॉजिटिव से नेगेटिव जाना है. कैन वी फाइंड -10, उसके लिए क्या चाहिए. कैन वी राइट दिस, इससे हम लोग को क्या मिल जाएगा, f(0) which is equal to 1. Now can we find f of -10?
15.9375. That's correct. Good. So what do we do is now we can write 10 minus 10. If I write that, I'll get f of 10 into f of minus 10. Minus 10. This is f of 0. Left hand side is f of 0, which we already know. It is 1. F of 10 is already known, which is 16. So f of minus 10, we can find that is equal to 1 by 16. So our answer is 16 minus 1 by 16, which is option D. Abhishek, Ayush, Nikhil, Satyam, Subrato, everyone, is it understood? Is it clear? तो आर यू गाइस अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू कन्वे द लॉजिक एंड एवरीथिंग, क्या सोचना है ना, कहाँ पे हम लोग को सोचना स्टार्ट करना है, किस तरह से? Yes, sir. Sir, Can you need to ask explain sir the something. last part once? व्हाट which लास्ट पार्ट? 1/16 वाला. Yes, sir. तो यहाँ पे हम लोगों ने लिखा है ना, हम लोग को एफ ऑफ जीरो पता है, तो एफ ऑफ जीरो पता है, हम लोग को -10 पता करना है. वी ऑलरेडी हैव 10. अब आई पुट 10 माइनस 10, दैट इज ऑटोमेटिकली बिकम एफ ऑफ जीरो. इज एफ ऑफ जीरो, यस ये हम यस लोग को सर पता है और ये हम लोग को निकालना है. तो इसकी जगह पर हम लोगों ने 1 रखा, वी गॉट 1/16. ठीक है, तो क्रिटिकल स्टेप इज नॉट दिस, क्रिटिकल स्टेप इज दिस एवरीवन. दिस इज द क्रिटिकल स्टेप, है ना? तो इफ यू सी दीज टाइप्स, है ना, हम लोगों ने देखा है जो वो काफी फिक्स है ना. दो तीन देखोगे, यहाँ पे एक्स प्लस वाई था, इस वाले केस में हम लोग जीरो पहुंचाते हैं, या फिर इन टू वाले में 1 पहुंचाते हैं, एंड देन वी ट्राई टू सॉल्व, है ना, इस टाइप से अगर वैल्यू पुटिंग आता है. ओके, चलो नाउ एवरीवन, सो एवरीवन, 17 कैसा लगा? मतलब इजी था, डिफिकल्ट था? वंस यू अंडरस्टैंड, मींस वंस यू प्रैक्टिस, बनने लायक है क्वेश्चन, है ना? तो दिस अगेन कैट क्वेश्चन, है ना, ये भी कैट क्वेश्चन है 2020 20 का. चलिए क्वेश्चन नंबर 18 पे आते हैं एवरीवन. नाउ अगेन एवरीवन, दिस इज अ लिटिल बिट डिफरेंट क्वेश्चन, है ना, ठीक है, बट उसके लिए हम लोग को बट थिंकिंग जो है वो सिमिलर ही रहेगा, है ना. इसमें हम लोग को वैल्यू पुटिंग नहीं करना है, बट सॉल्विंग करना है. तो फॉर एनी पॉजिटिव इंटीजर एफ ऑफ एन इज गिवन इफ एन इज इवन. एफ ऑफ एन इज गिवन व्हेन एन इज ऑड. इफ एम इज अ पॉजिटिव इंटीजर सच दैट दिस इक्वेशन इज गिवन. नाउ व्हाट इज द प्रॉब्लम इन सॉल्विंग दिस डायरेक्टली? इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में व्हाट इज द डायरेक्ट प्रॉब्लम वी हैव डायरेक्टली सॉल्विंग में? व्हाट इज प्रॉब्लम इन सॉल्विंग दिस डायरेक्टली? हम लोग को फंक्शन दे रखा है, हम लोग को ये निकालना है एंड एम का वैल्यू निकालना है. व्हाट इज द प्रॉब्लम? और वी कैन डायरेक्टली फाइंड इट. एम का रिलेशन निकालना पड़ेगा माई बी विथ एन आई हाँ, तो एम वी डोंट नो वेदर इट्स ऑड और इवन. ठीक विन है, तो व्हाट आई विल डू इज, ज्यादा सोचते नहीं है, आई विल टेक टू केसेस. एक बार एम को इवन बोलते हैं, एक बार ऑड बोलते हैं. एवरीवन, अब हम लोग को निकालना है 8 f(m+1) -f(m) = 2. तो अगर m इवन है, तो इवन है तो इसका डेफिनेशन हम लोग ये वाला लिख लेंगे. सो आई राइट m(m+1). ठीक है, इस वाले में दिस द डेफिनेशन, इवन है तो सॉरी, ये ऑड हो जाएगा, m+1 इज ऑड. एवरीवन,
अगर ये इवन है तो ये ऑड हो जाएगा, किसी भी नंबर में वन ऐड करेंगे तो वो ऑड से इवन, इवन से ऑड हो जाएगा और ये ऑड से इवन हो जाएगा। इन दिस केस दिस बिकम्स इवन, सो ऑड, सो आई लाइक दिस 8 × n की जगह एम प्लस वन लिखना है, तो दिस विल बिकम 8 × m+4 मल्टीप्लीकेशन, दोनों के बीच माइनस साइन है, 8m+32 − m² − m − 2 = 0, −m² + 7m = 30। सबको यहाँ तक क्लियर? यस नो एनीवन? समझ में आया कि नहीं आया? सो कैन वी सॉल्व एंड गेट वैल्यू ऑफ m? नेक्स्ट लेट्स लुक एट दिस वन, है ना, इस वाले में हम लोग देखते हैं सेम फॉर्मूला। नाउ दिस इज ऑड एंड दिस इज इवन, तो ऑड वाले के लिए हम लोग लिख देंगे सीधा m+3, ब्रैकेट में लिखना पूरा सब कोई, इधर माइनस वन भूल गए क्या हम लोग? माइनस m इधर, ठीक है। दिस वन इवन, सो 8 × दिस फॉर्मूला ना, एन की जगह एम प्लस वन आएगा, तो दिस विल बिकम m+1 × m+2। एवरी वन, सो इफ आई सॉल्व दिस आई गेट 8 × m² + 3m+2 − m − 3 = 2। 8m² + 24m ना +16 − m − 3 − 2 = 0, 8m² + 23m + 11 = 0। एंड इफ यू सी, ये हम लोगों से सॉल्व होगा नहीं ना, बिकॉज इसका डिस्क्रिमिनेंट इज लेस देन 0 आ जाएगा, ठीक है, या फिर हम लोग को इंटीजर नहीं मिलेगा मोस्टली, है ना। यहाँ पे लेफ्ट एंड राइट साइड वी सॉल्व, वी गेट m = 10 and −3। सो विच वन शुड वी चूज, 10 चूज करें या −3? 10 सर, बस वाई 10? फॉर एनी पॉजिटिव इंटीजर। यस, सो पॉजिटिव इंटीजर आंसर इज 10। तो प्रॉब्ली हम लोग लेफ्ट हैंड साइड में कर लेते, उतना ही काफी था, राइट हैंड साइड में जाने की जरूरत भी नहीं था। अंडरस्टूड एवरीवन? अगेन लॉजिक वाइज आई से कि स्टिल बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं था, क्योंकि हम लोग को पता है कि क्या मतलब, एक मतलब वैल्यू पुट करके निकालना है ना, सोचना समझने का क्वेश्चन नहीं है, वर्ड प्रॉब्लम नहीं है। तो दिस इज हाउ वी सॉल्व दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन। सब कोई, एनीवन एनी डाउट यहाँ पे? ठीक है, चलिए कूल। नाउ सब कोई, व्हाट वी नीड टू डू इज, दिस क्वेश्चन नंबर 19 इज थोड़ा सा लेंदी है ना, हल्का सा, पर स्टिल सॉल्वेबल है ना। तो एक काम करते, क्वेश्चन नंबर 19 के लिए एवरीवन, जहां पे भी एन आ रहा है ना, तो देखो एन इज नॉट समथिंग जो हम लोग को वो है, क्या कहते हैं, हम लोग को एन का वैल्यू भी नहीं चाहिए, तो वी कैन पुट एनी वैल्यू ऑफ एन, वी कैन राइट एन को 1, 2, 3 इस पे कहीं पे रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। सब कोई, तो इफ आई रिस्ट्रिक्ट एन इज इक्वल टू, लेट्स एन को मैं बोल दो कि 2 या 3 नंबर तक चेक कर सकते हैं, तो हम लोग एन को 3 लिख देते हैं, ठीक है। एफ ऑफ वन इज नोन, सो इफ यू नो एफ ऑफ वन क्वेश्चन नंबर 19 के लिए, व्हाट इज द फर्स्ट द अदर थिंग वी कैन कैलकुलेट? एफ ऑफ वन का वैल्यू है तो कौन सा कैलकुलेट कर सकते हैं? आई कैन पुट वन हियर, वन हियर, तो एफ ऑफ वन वन पुट करेंगे तो आई कैन फाइंड एफ ऑफ टू।
दिस इज इक्वल टू इंटू टू फोर. सिमिलरली एफ ऑफ थ्री निकालना है हम लोग को, एफ ऑफ टू इंटू एफ ऑफ थ्री वन हो जाएगा, विच इज नथिंग बट फोर इंटू टू एट. एफ ऑफ फोर अगेन राइट, एफ ऑफ टू इंटू टू भी ले सकते हैं, एफ ऑफ थ्री इंटू टू भी ले सकते हैं, दोनों केस में हम लोग को सेम ही मिलेगा. तो दीज आर नथिंग बट टू पार टू, टू पार थ्री, टू पार फोर, इस तरह से. यस नो एवरीवन अंडरस्टूड द पॉइंट व्हिच आई एम ट्राइंग टू कन्वे? ठीक है. अब हम लोग तो यहाँ पे हम लोग पैटर्न देखेंगे इस कर लिए, मतलब एन का वैल्यू वन और टू तक देखते हैं ना. एफ ऑफ ए प्लस वन लिखा हुआ है, दस एफ ऑफ ए प्लस टू. दो या तीन नंबर के लिए देखते हैं मैक्स, थ्री नंबर्स के लिए देखते हैं, हम लोग का काम हो जाना चाहिए आई थिंक सो. एंड सिक्सटीन इंटू हम लोग तीन तक गए तो टू पावर थ्री माइनस वन लिख देते हैं. अकॉर्डिंग टू अस दिस इज टू पावर ए प्लस वन, दिस टू पावर ए प्लस टू, दिस टू पावर ए प्लस थ्री. Is 16 common, 2 power 3 minus 1. Now if I take 2 power, जो है हम लोग इसमें a common ले देते, a plus 1. So this is 1, इधर 2 आएगा, 2 power 1, this is 2 power 2. 16 into 2 power 3 minus 1. इसको हम लोग लिख सकते हैं, this is 7. This is also 7. एवरीवन तो फ्रॉम हियर टू पार ए प्लस वन इज इक्वल टू 16. हम लोग दो लेते तब भी काम चल जाता है ना. तो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ए, दो का कौन सा पार 16 होता है? टू पार फोर इज 16, सो दैट मीन्स ए इज इक्वल टू ए प्लस वन इज थ्री, सॉरी फोर, सो ए इज इक्वल टू थ्री. सबको ही अंडरस्टूड? क्वेश्चन नंबर 19, एनीवन एनी डाउट? यस नो. फंक्शन ए प्लस वन, टू का पावर ए प्लस वन कैसे हुआ ये वाला? जस्ट लुक एट दिस ना, ये तो हम लोग यहाँ पे किए थे, ऊपर में क्या लिखे थे? ये टू है, ये टू पार टू है, ये थ्री है, ये टू पार थ्री है, ये फोर है, ये टू पार फोर है. गॉट इट? पैटर्न यहाँ पे इन तीनों से हम लोगों ने रिकॉग्नाइज किया. तो जो भी अंदर का वैल्यू हो उसका उतना टू का पार उतना लिखना है. ठीक है, तो दिस इज सिंपल वैल्यू पुटिंग हम लोग यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं. ठीक है, एनीवन एनी डाउट? चलिए कुछ ओके, तो सबको समझ में आया ये क्या कर रहे हैं? तो यहाँ पे अगेन हम लोग को पैटर्न देखना था और एक दो वैल्यू डाल के हम लोग आराम से इसको सॉल्व कर सकते थे. क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं. 20 जो है, मैं थोड़ा इस तरह लेके आया था इसको. 19 सबको क्लियर है तो आगे बढ़े. 19 क्लियर है ना? एनीवन एनी डाउट 19? एनीवन एल्स? सुब्रतो, सत्यम, आयुष, अभिषेक, ओके चलिए वेरी गुड. 20 में देखते हैं. देखो हम लोग को अगेन समझना जरूरी है क्वेश्चन में क्या है. क्वेश्चन में लिखा है एफ ऑफ एक्स प्लस टू इज एफ ऑफ एक्स एंड एक्स प्लस वन. मतलब क्या बोलते हैं कि अगर हम लोग को कोई नंबर है एफ ऑफ टेन निकालना है तो वो पिछले दो नंबर का सम है. दूसरे मतलब दसवा नंबर है विच इज विच विल बी सम ऑफ एट एंड नाइन. एवरीवन इस यही मतलब हुआ इस वाले का? यस और नो? ठीक है,
अब हम लोग को एफ ऑफ 10 निकालना है, उसके लिए 8 और 9 चाहिए, बट व्हाट वी हैव इज उल्टा, वी हैव बिगर नंबर्स, वी हैव एफ ऑफ 15। तो एक काम करते हैं, हम लोग इसको स्प्लिट कर सकते हैं एफ ऑफ 15 को। ऐसे स्प्लिट करना है कि हम लोग को एफ ऑफ 10 मिले या एफ ऑफ 11 तक पहुंचे। तो इफ आई स्प्लिट फर्स्ट स्प्लिट, तो इसके पिछले दो नंबर क्या होंगे, 13 है 14, दैट इज 617। सबको, एवरीवन, इसको भी दो पार्ट में स्प्लिट कर देंगे, 12 एंड 11। इसको 13 एंड 12। एवरीवन गेटिंग व्हाट आई एम डूइंग? यस, नो? यस सर। तो कैन यू स्प्लिट टिल वी गेट एफ ऑफ 10 एंड एफ ऑफ 11 के टर्म्स में? प्लीज डू दैट एंड फाइंड वैल्यू ऑफ एफ ऑफ 10। सर एफ ऑफ 10 इज इक्वल टू 50.6। 50.6। ओके, वी मिस्टेक शुड नॉट गेट सच वैल्यू, बट एनीवेज लेट्स सी, दिस इज एफ ऑफ 11 प्लस एफ ऑफ 10, सो विल स्टॉप हियर। एफ ऑफ 11, दिस इज 12 प्लस 11, is f of 10 plus f of 11, or we could have stopped, wait a second, f of 12 के टर्म्स में लिख लेते हैं। दो f of 12 हो चुके हैं यहाँ पे, इसको फर्दर स्प्लिट करेंगे, f of 12 प्लस f of 11 है 3f of 12, 3f of 12 can be written as 3 f of 11 plus 3f of 10, and we already have 2f of 11. थ्री एफ ऑफ 10 प्लस 5 एफ ऑफ 11 इज 617। दिस इज 5 इंटू 91 विच इज 455। सो 617 माइनस 455 विल गिव अस 162। सो एफ ऑफ 10 इज 48। कुल, सो आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज 48। एनीवन, एनी डाउट? 54 आंसर होगा ना? वेट, इज ओ सॉरी 54। 54 में कैलकुलेशन गड़बड़ कर दिया, 54 है, करेक्ट, 54, माय मिस्टेक, 162 बाय 3 इज 154, सॉरी 54। ओके, क्लियर? सो दिस इज द टाइप ऑफ क्वेश्चन है ना जो हम लोगों ने यहां तक देखे, ऑल आर वैल्यू पुटिंग बेस्ड क्वेश्चन, जहां पे हम लोग को सर्टेन वैल्यूज दे रखी है, बाकी हम लोग को दिमाग लगा के कहीं तक पहुंचना है, कभी लीनियर फैशन में, कभी उल्टा फैशन में, दिस इज व्हाट वी नीड टू डू, है ना? तो दैट्स व्हाट वी डू। नेक्स्ट एवरीवन, चलिए अब हम लोगों को यहाँ पे जो है क्वेश्चन नंबर 2 को करना है। तो क्वेश्चन नंबर 2 को करना है, दिस इज वॉट इज गिवन टू अस एंड दिस इज वॉट वी नीड टू, दिस इज ऑल्सो गिवन टू अस एंड वी नीड टू फाइंड एफ ऑफ 18। सो वी हैव टू थिंक फ्रॉम परस्पेक्टिव की ओके हाउ डू वी गेट। एंड एक और चीज हम लोग को की इंफॉर्मेशन, दिस हम लोग को एफ ऑफ 1, 2, 3
पॉजिटिव इंटीजर दे रखा है, तो हम लोग को यहाँ तक पहुंचना है फॉर 1, 2, 3 के टर्म्स में. सो दिस इज अगेन वेरी गुड पीस ऑफ इंफॉर्मेशन वी हैव. सो सबको एक बार गिव इट अ ट्राई. Okay, so I can write it as f of 2. देखो करना क्या है ना, पहले हम लोग लेट्स से स्प्लिट कर देते हैं इसको f of 12 एंड f of 2 में. इसको फर्दर 12 को वी कैन स्प्लिट एज f of 6, f of 2, f of 2. वी कैन फर्दर स्प्लिट इट एज f of 3 f of 2 into f of 2 into f of 2, and we have 54. So we are multiplying these four numbers, we are getting 54. 54 is what? So we can write it as x into y cube is 54. Okay. And these values are integers, so y can be what? What can be value of y? 54 में किसका क्यूब आता है? थ्री का क्यूब. ठीक है, तो I can write this as 3 cube. Okay. 3 cube is 27. So x can be written as 2, yes or no? Okay, so we have 2 into 3 cube is equal to 54. That means f of 2 is 3 and f of 3 is 2. Next, so f of 1 is less than f of 2. 2 or 3 mein kaisa koi relation nahi hai, so we should not be bothered. Ab f of 18 nikalna hai. So again, I'll split 2 or 3 ke terms mein. So I'll write 9 into f of 2. Then I can further write f of 3 into f of 3 into f of 2. So tell me what should be the value. What should be the answer? Well, sir. Yes, answer is 12. ठीक है, तो अभी लॉजिक समझ में लगा ना? इजी है, इतना डिफिकल्ट नहीं था जितना लग रहा था देखने में. तो दैट इज व्हाट आई वांट ना, थोड़ा सा इफ यू प्रैक्टिस दीज क्वेश्चंस अगेन है ना, तो थोड़ा सा आपका अंडरस्टैंडिंग में बनेगा. फिर बुक से क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे तो यू विल डेवलप मोर अंडरस्टैंडिंग अबाउट these type of questions, and you should be able to solve na exam aise type pe bahut easy questions aata hai. Ek do tricky questions bhi aaye, so let's say solve one of those tricky ones. Question number 14 na, tricky kyun? Because logic is thoda sa difficult to understand, means understand bhi nahi, sochne mein thoda sa hum log ko dikkat ho sakta hai. Jaise hum log ko ye de rakha hai na, question number 14, this is cat I think 2020 या 21 का क्वेश्चन है ना. तो f of 5 plus x is equal to f of 5 minus x. f of x is equal to 0 has 4 distinct real roots, then sum of the roots is. Okay. अब मैं बोलता हूं कि let's say a जो है ना वो एक रूट है, तो उस हिसाब से सो दैट्स एफ ऑफ ए इज अ रूट, एफ ऑफ ए इज इक्वल टू 0. एक्स की जगह, मींस इसकी जगह पे
अब इसका मतलब क्या है कि मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ एफ ऑफ 5x एफ ऑफ 5 माइनस x इज इक्वल टू एफ ऑफ ए इज इक्वल टू 0। उस केस में आई कैन राइट 5 प्लस x इज इक्वल टू ए, दैट मीन्स x इज इक्वल टू ए माइनस 5। Now if I put this inside this ना, then what I'll get is 5 minus a minus 5 is 10 minus a। What I mean by that is अगर a is a root, then 10 minus a is also a root, because ये तीन ये equal है। तो अगर f 5 plus x is a, then 5 minus x is equal to 10 minus a। तो f of a तो 0 है, इसका मतलब अगर a minus so if a का वैल्यू पे 0 हो रहा है, तो 10 minus a का वैल्यू पे भी 0। तो if one of the roots is a, then other root has to be 10 minus a। सबको is this understood? This point what I am trying to convey here? Yes, no. ठीक है, और सिंप्लीफाई करता हूँ। चलिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन बच्चों याद है, रिमेंबर क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ना। तो इफ वन रूट इज, लेट्स से मैं बोल रहा हूँ कि 5 माइनस a इज अ रूट, कैन वी से 5 प्लस a, सॉरी, तो 5 प्लस a है, तो 5 माइनस a इज ऑल्सो, माइनस ए भी इज ऑल्सो अ रूट। सबको दिस स्टेटमेंट एग्रीड, यस और नो? दिस सबको, क्योंकि यहाँ पे a की जगह x की जगह पे a पुट किया मैंने, तो 5 प्लस a इज इक्वल टू 5 माइनस a। अगर ये रूट है, रूट का मतलब है इसका 5 प्लस a वैल्यू डालेंगे तो वो f(x) 0 हो जाएगा ना। सिमिलरली आई एम राइटिंग दिस अनदर नंबर 5 प्लस b, दिस इज अ रूट, देन कैन वी से 5 माइनस b इज आल्सो अ रूट, यस और नो? तो अगर ये है, इफ इफ दिस इज ट्रू देन दिस इज ऑल्सो ट्रू, इसका मतलब इन चारों को सम करते हैं हम लोग। चारों का सम करेंगे तो क्या आएगा? सब कोई गेट 20। So answer of this question is 20. Why this question is difficult? Thinking of that logic is difficult in the exam mein. Yes or no? So okay. Yes sir. So this is exactly thoda sa difficult question hai, as I told you earlier. The solution might be smaller. Baki question se baki question mein lamba lamba solution tha thoda. But I was telling you these are easy. You know, reason being we can think. बट थिंकिंग ऑफ द सोल्यूशन है ना, कि ये सोचना, दैट इज डिफिकल्ट इन द एग्जाम, दैट इज द रीजन आई एम सेइंग दिस क्वेश्चन इज डिफिकल्ट ना। तो दिस वन ऑफ द क्वेश्चन विच इज आस्क्ड लास्ट ईयर कैट में, लास्ट टू लास्ट ईयर आई थिंक, है ना। तो वी नीड टू बी अवेयर, है ना। तो जो लॉजिक स्ट्राइक कर जाता है वही इजी क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 16 अगेन इज एन इजी क्वेश्चन, क्योंकि ये मोर देन फंक्शन, इट्स अ क्वेश्चन फ्रॉम क्वाड्रेटिक इक्वेशन, है ना। सबको दिस इज गिवन टू अस, ट्राई पुटिंग इट एंड फाइंडिंग इट। तो आई कैन राइट जी ऑफ 20 इज इक्वल टू एफ ऑफ 21 माइनस एफ ऑफ
90. Then I can put A or B k terms values, and we have its value 72. Try karo sabko ek bar. Satyam 16 is possible, but it is not the smallest possible value. Interestingly, if you solve this equation upar wala, you get value of A, but that will help us later to find minimum value of B. Yeah. So straightforward is this equation ko solve karenge, we'll get value of A, but thoda sa hum log ko agar dimag apply karenge, hum log simple value putting kar lenge, tab bhi hum log ko mil jayega, kuch numbers hit and trial karenge to. X is a real number also. Real मतलब आप लोग integer या कुछ भी number देख के भी देख सकते हैं. No, not zero. बहुत फिर कम ऑप्शन बचेंगे. Let's solve this, है ना? So f of 21, I'll put 21 in this. So I'll get 21 square plus 21 a plus b minus 19 square 19 a minus b. And this whole thing is equal to 72. I'll write 72 also, na. So plus b hoga. Ah, plus b hoga. Wo maha, baad mein minus ho jayenge. 21 a minus b minus 361 minus 19 a minus b is equal to 72. So I'll cancel out some of the terms. This will cancel out, and we are left with something 80 plus 2a is equal to 72. This implies a is equal to minus 4. So nothing to worry about. But f of x is x square minus 4x plus b. And we are given that f of x is greater than or equal to 0 and for all real x. अब इसको ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए, तो वी नीड बी का वैल्यू. इफ आई पुट जीरो इन एक्स देन इट्स नॉट अ प्रॉब्लम, बी कैन बी जीरो, है ना, तो बी कैन टेक अस जीरो भी चलता है. इफ आई पुट एक्स इक्वल टू वन देन आई लेट वन माइनस फोर विच इज माइनस थ्री, बी को मिनिमम थ्री होना पड़ेगा. सबको अंडरस्टूड? So obviously these two options are eliminated. Yeah. What we are doing is trying to, we are finding minimum value of this.
क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल का मिनिमम वैल्यू निकालना पता है सबको? वी आर फाइंडिंग मिनिमम वैल्यू ऑफ दिस। है ना, ये जितना नेगेटिव जाएगा उतना बी को उतना होना ही पड़ेगा ना। ठीक है, तो इसका मिनिमम वैल्यू, इसका मैक्स देखो, तो एक्स कैन बी रिटन एज माइनस बी बाई टू ए। केवल हम लोग लेफ्ट वाला पार्ट को ही देख रहे हैं, बी को भूल जाओ। एक्स इज इक्वल टू माइनस ऑफ माइनस फोर डिवाइड बाई टू विच इज टू, सो बाई पुट टू हियर देन आई गेट टू स्क्वायर माइनस फोर इंटू टू विच इज इक्वल टू माइनस फोर। और इफ यू वॉन्ट टू इंक्लूड बी ऑल्सो देन माइनस फोर बी इज ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा। ठीक है, दिस इंप्लाइज माइनस फोर प्लस बी इज ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, सो बी इज ग्रेटर देन इक्वल टू फोर। अंडरस्टूड एवरीवन? ठीक है, तो दिस इज व्हाट वी नीड टू डू। सो सम ऑफ द फंडास ना व्हिच वी हैव लर्नड इन क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल, वो भी सब लोगों को यूजफुल होगा। जैसे हम लोगों ने लास्ट क्लास यस्टरडे आल्सो वी सॉ डे बिफोर यस्टरडे इवन क्वेश्चन नंबर 21 एंड 22 मिनिमम वैल्यू निकालना था, तो अगेन वी यूज दिस फॉर्मूला। 22 वाले में भी वी यूज सिमिलर फॉर्मूला है ना, दैट एक्स इज रियल मीन्स डिस्क्रिमिनेंट शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो। तो ऑल दीज थिंग्स आर समथिंग विच वी शुड बी नोइंग है ना। इसके लिए हम लोग को वेवी कर्व मेथड यूज करना पड़ेगा ना, विच आई थिंक इनइक्वालिटी मैक्सिमम मिनिमम है ना, वो हम लोगों ने पढ़ा था क्वेश्चन नंबर 23। तो इसमें क्या करना, देखो 23 में आई कैन राइट न्यूमरेटर एज एक्स प्लस फाइव इंटू एक्स माइनस थ्री, डिनोमिनेटर एज एक्स माइनस नाइन एंड एक्स प्लस टू। सो इफ आई पुट दिस लाइन है ना, इसमें हम लोग के पॉइंट्स क्या क्या हो जाएंगे, माइनस फाइव माइनस टू प्लस थ्री एंड नाइन। अ लाइन विल बी समथिंग ऑफ दिस सॉर्ट। सो एफ एक्स इज नेगेटिव बिटवीन माइनस फाइव एंड टू, माइनस फाइव एंड माइनस टू एंड बिटवीन थ्री एंड नाइन। सो आंसर इज क्वेश्चन नंबर फोर। रिमेंबर हम लोगों ने वेवी कर्व देखा था कुछ दिनों पहले, हम लोगों ने इनइक्वालिटी मैक्सिमम होने का क्लास किया था। इफ यू डोंट रिमेंबर आई सजेस्ट यू कैन गो टू योर बी फैक्ट्री का कोर्स ऐप पे, उसमें आप जाएंगे एलजेब्रा में इनइक्वालिटी मैक्सिमम मिनिमम है, तो दिस कॉन्सेप्ट इज डिस्कस्ड इन डिटेल है ना, स्मॉल स्मॉल वीडियोज में सारे डिटेल्स इंटीग्रेशन में हम लोगों ने लिखा हुआ है। तो प्लीज प्लीज वॉच दैट वीडियो है ना, यू विल गेट टू अंडरस्टैंड इन केस भूल गए हो ना। तो अगेन काफी हम लोग को तो बाकी जो एलजेब्रा से है ना, क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल का अंडरस्टैंडिंग इज रिक्वायर्ड ना, दैट इज समथिंग विच यू नीड टू अंडरस्टैंड। एंड थोड़ा सा यहाँ पे इस केस में मैक्सिमम मिनिमम भी चाहिए, मॉड्यूलस वगैरह का भी हम लोग को चाहिए होता है। ओके, सो दिस इज व्हाट आई वांटेड टू टीच ना, द क्वेश्चंस व्हिच आर रिलेटेड डायरेक्टली टू कैट। लास्ट कुछ साल में जो कैट के क्वेश्चंस आते हैं